अरे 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 प्रीतम पंकज देवेश क्यों रो रहे हो? हमारी ट्रेन नहीं चल रही। ट्रेन नहीं चल रही? हाँ। कहाँ पे है आपकी ट्रेन? यही। अरे भाई साहब ट्रेन है क्या ये? हाँ। क्यों नहीं चल रही है? आप चलाओ। मैं चलाऊं? हाँ। क्या पता इसका पेट्रोल खत्म हो गया हो ट्रेन का। क्या पता? अरे भाई साहब मैं चला के देखता हूँ, देखा ना। देख किधर से चलती है। अरे भाई साहब, अरे ये बटन आता है इसके। हाँ। वो चलने लग गए ना। अरे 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 चली ना प्रीतम, ट्रेन चलने लग गई ना। हाँ। अरे भाई साहब हमें नए खिलौने, नए टॉय चाहिए। नई टॉय चाहिए। पहले मुझे ये बताओ ये क्या है ये? अंडे। किसका? डायनासोर के। डायनासोर का। हाँ। एक आप कैच कर लो। अरे एक आप ले लो देवेश। अरे भाई साहब कैच ही नहीं हुआ, आप कैच करो। इस लड़के ने कैच कर लिया। हाँ। अरे ये क्या है ये? धुआं उड़े निकलता है इसमें से। धुआं निकलता है। हाँ। अरे भाई साहब धुआं निकल। जीते हैं क्या अपन? ठीक है चलाओ, इससे चलाओ, लो चलाओ इससे चलाओ। दे क्या निकलता है इसमें से। हाँ। पंकज और भी टॉय चाहिए तुम्हें? हाँ। अरे भाई साहब प्रीतम ने चला दिया भाई। चलेगा या नहीं चलेगा ये? क्या पता? अरे भाई साहब तुम्हारे से तो चल ही नहीं रहा ये। अरे भाई साहब लगाओ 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 लगाओ। आप कहते हो हमारे से तो नहीं चेतरा। ठीक है। अरे अरे भाई साहब क्या निकल गया? अरे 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 भाई साहब क्या निकल गया? अरे देखो क्या निकल गया भाई साहब। अरे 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 आया मजा? हाँ। अरे भाई साहब और भी चाहिए तुम्हें खिलौने? हाँ। अब देखो पंकज तो रोने लग गया। पंकज खिलौने चाहिए तुम्हें? हाँ। ठीक है क्या क्या चाहिए? आप किस लिए चाहिए आपको? हम बजरी भर के ले जाएंगे। बजरी भर के ले जाओगे? हाँ। अरे भाई साहब बजरी भर के कहाँ से लाओगे? वहाँ से। उधर से? हाँ। फिर क्या करोगे? हम इस गड्ढे को भरेंगे। गड्ढे को भरेगो? हाँ। अरे भाई साहब ठीक है चलो। अब तुम्हें क्या क्या चाहिए हाथ लगाओ। अरे भाई साहब इस दुकान से ले लो तुम। डंपर चाहिए। ये वाला डंपर? डंपर। तुम्हें ये वाला डंपर? हाँ। तुम्हें कौन सा वाला? अरे ये वाला चाहिए तुम्हें? हाँ। अरे वाला। भीम चुटकी वाला। देवेश तुम्हें क्या चाहिए? मेरे को करेन वाली जेसीबी। क्रेन वाली जेसीबी? हाँ। कौन सी वाली? ये। अरे भाई साहब क्रेन वाली जेसीबी बहुत ही तगड़ी है। ये वाली चाहिए? हाँ। अरे ये तो ऐसे होती दिखती, इससे बजरी भरते हैं इससे। हाँ। अरे भाई साहब तगड़ी है क्रेन वाली जेसीबी। अरे तुम्हारा ट्रक बताओ पंकज। हाँ। अरे भाई साहब तुम्हारा ट्रक कितना मस्त है। अरे भाई साहब ऐसे चल। पतलू भी बैठा है। पतलू भी बैठा है? हाँ। इधर देखते हैं, इधर तो मोटू है। इधर मोटू बैठा है? हाँ। अरे भाई साहब और देख। इसके पीछे देखो भीम, भीम अरे की पूरा सेना। पूरी भीम सेना है। हाँ। अरे तुम्हारे वाले में? मेरे में रॉकी सर बैठे हैं। रॉकी सर बैठे हैं? हाँ। अरे भाई साहब केजी वाले? हाँ। ठीक। अरे भाई साहब बहुत अच्छा है। अरे इधर क्या है? ये क्या है? अरे ये पीके सो गया क्या यहाँ पे? हाँ। हाँ? हाँ। अरे भाई साहब ये तो पीके सो गया। अरे ये ट्रक वाला नहीं लोगे क्या? ये ट्रक किसका है? ये इसका है। ये इसका है? हाँ। अरे भाई साहब ये तो बड़े महंगे होंगे ना? हाँ। अरे भाई साहब इधर तो बहुत सारे टॉय है। अरे भाई साहब अरे अलगू। अलगू। अरे भाई साहब ये कौन से वाले ट्रक में बैठा है? ट्रैक्टर में बैठा है? स्वराज में। स्वराज में बैठा है? इसने ही तो तोड़े थे रनमैन के हाथ। इसने तोड़े थे? हाँ। अरे भाई साहब बड़ा पावरफुल है। ये देखना ये। और मैंने गिरा दिया इसको। अब गुस्सा आ जाएगा इसको। गुस्सा आ जाएगा क्या? हाँ। क्या बोलता है ये तोड़ फोड़ कर देता है। ठीक है तोड़ फोड़ कर देता है। हाँ। अरे भाई साहब ये इसका ट्रैक्टर है? हाँ। चला के दिखाओ ट्रैक्टर को। ये बैठ अरे गया। भाई साहब देवेश देखो पंकज चला। अरे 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 ट्रेन बंद हो गई तुम्हारी? हाँ। ठीक है। अरे क्या हुआ देवे? पंकज प्रीतम हम डंपर को ले जाएंगे। ठीक है ले जाओ। ये वाला ले जाओ आप। अरे भाई साहब कितना प्यारा डंपर है। अरे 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 भाई साहब इसका तो पेट्रोल बीत गया। पेट्रोल बीत गया? हाँ। सच में? हाँ। अरे ठीक है ठीक है ठीक है इसमें चालू पहले। भी नहीं हो रहा। अरे भाई साहब ये तो नुकसान हो गया। ठीक है आप पेट्रोल भरा लो इसमें ना। ठीक है। ठीक है पंकज देवेश आप भी भरा लो पेट्रोल है ना। हाँ। ठीक है इसको धक्का दे के ले चलना पड़ेगा। ठीक है चलो मैं धक्का दे रहा हूँ। चलो चलो चलो। अरे भाई साहब प्रीतम के ट्रैक्टर को डंपर को धक्का देना पड़ रहा है।
अरे ये रहा पेट्रोल पंप, ये दिखता है यहाँ पे। हाँ अरे भाई साहब यहाँ से भरते हैं। हाँ ठीक है, कितने का? 500 का। 500 का। हाँ अरे भाई साहब 500 का पेट्रोल भर देते हैं। यहाँ पर है इसकी टंकी। तुम ही भर लो प्रीतम। हाँ ठीक है, इधर इसके लगा देता हूँ। ठीक है, बरो बरो बरो। ये इसकी टंकी। अरे भाई साहब पेट्रोल भर दिया प्रीतम ने तो। बहुत है, बहुत है, बहुत पैसों का भर दिया अब तुमने। हाँ लगा दो वापिस, लगा दो। ठीक अब मैं है, चलता हूँ। चल रहे हो? हाँ। चलो आप चलो। आप भी आ जाओ पंकज, ले आओ पेट्रोल भर लो आप भी। चलने दो, चलने दो। मेरा भी खत्म हो गया। ठीक है, ठीक है, भर लो भर लो, इधर आओ भी भर लो। हाँ चलो भरो। यहाँ रोक दो प्रीतम, एक साथ चलेंगे। आगे जंगल में बहुत सारे खतरनाक वो शेर है उधर। हाँ ठीक है, हाँ एक साथ चलेंगे तीनों। ठीक है देवेश, चलो आपकी क्रेन भी लो, आगे चलने दो, चलने दो। अरे भाई साहब देवेश की क्रेन चलने लग गई। ठीक है, चलाओ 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 चलो। अरे भाई, मेरा तेल तो खत्म हो गया। तुम भी भर लो पेट्रोल। हाँ ठीक है, भरो भरो भरो। अरे भाई साहब पंकज पेट्रोल भर रहा है। ये रही इसकी टंकी। यहाँ से भरता के कितने का भरोगे? 1000 का। 1000 का। ठीक है, भर लो भर लो। बढ़ गया। ठीक है, चलते हैं अब बजरी भरने। हाँ ठीक है, किधर चलते हैं? अरे देवेश प्रीतम की तो वहाँ पे खड़ी दिखती गाड़ियाँ। हाँ ठीक है, चलो चलो चलो, चलने दो पंकज प्रीतम। हाँ अरे भाई साहब तुम तो क्रेन और दो दो ट्रक ले जा रहे हो। हाँ ठीक है, चलने दो, चलाओ। अरे भाई साहब, अरे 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 अरे, दो दो क्रेन और एक ट्रक। अरे टक्कर लग गए। अरे चलाओ चलाओ। अरे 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 अरे, सही करो सही करो। अरे क्या हो गया ये? क्या बता। ठीक है, पहले आप ट्रक को छोड़ के जाओ। चलो ट्रक ले चलो, पहले चलने दो। चलो ठीक है, ट्रक। अरे ठीक है, ट्रक आ जाओ, आ जाओ। पंकज आप भी आ जाओ। अरे इसको मैं चला लेता हूँ। हाँ ठीक है, अरे चल रही है क्रेन, मेरी क्रेन चल रही है, कितनी प्यारी। चलने दो। यहाँ से भरोगे बजरी? हाँ अरे भाई साहब यहीं से भरोगे बजरी? ठीक है, पहले प्रीतम आप भरो। ठीक है, ठीक है, इधर लगा दो। मशीन को ले आता हूँ। हाँ इधर लगा दो, इसको ऐसे लगा दो। इधर ऐसे ऐसे लगा के यहाँ पे लगाओ, ऊपर ले जाओ क्रेन मशीन को। अरे भाई साहब अब भरो यहाँ से। अरे भाई साहब क्रेन से भर दिया। अरे भाई साहब भरने वाला है। पंकज तुम्हारे भरेंगे? हाँ ठीक है, आप भी नंबर में लगाओ। ठीक है। अरे भाई साहब, अरे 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 देखो भर गया पूरा। मजा आ रहा है प्रीतम? हाँ बहुत महंगी बेचोगे बजरी को ले जाके? हाँ अरे भाई साहब उस गड्ढे में डालोगे या हाँ। बेचोगे? बेचोगे? बेचेंगे। हाँ अरे भाई साहब पैसे कमाओगे तुम तो। ठीक है, बहुत है आपके में। आपका आगे ले लो, मैं आगे ले लेता हूँ आपका। पंकज की मैं भरना, पंकज आप लगाना। ठीक है, हाँ ये प्रीतम वाला ट्रक रवाना हो गया, चलने दे गया। अरे भाई साहब आप पंकज के में भरोगे? हाँ अरे भाई साहब पंकज के भर रहे हो प्रीतम? हाँ। ठीक है, भरो भरो। अरे भाई साहब आपके ट्रक को तो इधर खड़ा कर दिया मैंने। हाँ अरे भाई साहब पंकज का भी भरने वाला है। तो कितनी प्यारी वो है। अरे भाई साहब मजा आ रहा है पंकज, तुम्हारा ट्रक वो भर रहा है डंपर। हाँ। अरे भाई साहब ठीक है, बहुत है। जेसीबी को यहीं पे खड़ा कर दो आप ना। अब चलने दो। ठीक है, पहले चलाओ प्रीतम, एक साथ चलाओ, घुमाओ चलाओ। रोक लो प्रीतम, पंकज को भी आने दो, यहाँ पे जंगली शेर रहते हैं। हाँ। ठीक है। अरे अरे ये रहा। अरे ये क्या है? अरे ये क्या है? लियो दिखता है। अरे भाई साहब लियो मिल गया अपने को। अरे वो चला गया ये रहा। अरे इधर आ गया क्या? हाँ। ठीक है, रहने दो आप। चलो पहले लियो को देखने दो, लियो देख रहा है। अरे भाई साहब देखो प्रीतम और पंकज चल रहा है। अरे भाई साहब कितने बड़े टायर हैं इसके। ठीक है, चलने दो चलने दो। कौन से वाले गड्ढे में करोगे? इस वाले गड्ढे में। इस वाले गड्ढे से? हाँ।
ठीक है भर दो चलो बहु। अरे भाई साहब, अरे भाई साहब, अरे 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 पूरा खाली कर दिया। अरे भाई साहब ऐस हो, ये पूरा खाली हो गया। आया मजा? अरे भाई साहब कर दिया तुमने? खाली कर दिए। अरे भाई साहब मजा आ गया तुम्हें तो। ठीक है बाय बाय बोल दो।